हेलो दोस्तों, टेक्निकल शो में आपका स्वागत है। आज थोड़ा टेक्निकल इंफॉर्मेशन के बारे में बात करेंगे। थोड़ा टेक्निकल इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करूंगा। जियो ने ऑफर लॉन्च कर दिया है 90 रुपीज से लेके 9999 रुपीज तक। ये प्लान निकाला है जियो ने। और यहाँ पर माइक्रोमैक्स ने एक मोबाइल फोन निकाला है, उसको अनब्रेकेबल कह रहे हैं, उसको पूरा मरोड़ दे सकते हैं, ऐसा वो बोल रहा है, ऐसा वो दावा कर रहा है। ये जल्दी ही लॉन्च होगा। कब तक लॉन्च होगा ये नहीं जानता हूँ हम लोग। तो इसके बारे में थोड़ा डिटेल्स जमा करना पड़ेगा, फिर हम लोग आप लोगों को बताएंगे। ये 7.0 नौगत में चलता है। 64 बिट मीडिया टेक है इसमें। 1.3 गीगाहर्ट्ज का है और 3 GB रैम है। LPDDR3 रैम है एंड 16 GB का ऑन बोर्ड स्टोरेज है और माइक्रो SD कार्ड स्लॉट फॉर स्टोरेज अप टू एडिशनल 64 GB एक्सपेंशन। और ये जियो का प्लान है 19 रुपीज में आपको 200 GB मिलेगा। 4G डाटा, अनलिमिटेड वॉइस कॉल, मैसेजेस, फ्री जियो ऐप फॉर 1 डे। जियो नॉन प्राइम 100 रुपीज। अगर प्राइम नहीं लिया है तो आपने प्राइम ले लीजिए, नहीं तो आपको थोड़ा लॉस उठाना पड़ेगा, इसीलिए जियो प्राइम लेना पड़ेगा आपको। 49 रुपीज में जियो प्राइम के लिए 600 MB और 4G डाटा होगा और अनलिमिटेड वॉइस कॉल्स एंड मैसेजेस, फ्री जियो एप्स फॉर 3 days। और नॉन प्राइम मेंबर के लिए पूरा आधा 50% ही मिलेगा, जिस जोन लोग। और यहाँ पर 96 रुपीस में 7 GB 4G डाटा मिलेगा 1 GB पर डे के हिसाब से। और ये अनलिमिटेड वॉइस कॉल और मैसेजेस होगा, फ्री जियो ऐप चलेगा और 7 days के लिए होगा। जियो प्राइम 600 MB 4G डाटा, रेस्ट बेनिफिट सेम। 149 के लिए होगा जियो प्राइम 2 GB 4G डाटा, अनलिमिटेड वॉइस कॉल्स, 100 मैसेजेस, जियो एप्स सब्सक्राइब टेबल। ट्वेंटी डे के लिए होगा। जिसने सब्सक्राइब किया है उसको ही मिलेगा, बाकी लोगों को नहीं मिलेगा। 1 GB 4G डाटा मिलेगा जिसने जियो प्राइम लिया है। नोट: जियो नॉन प्राइम मेंबर्स cannot available any researches speak above rupees 149 per of per
prepaid plan. 309 पे ओनली फॉर जियो प्राइम मेंबर के लिए होगा। 84 GB मिलेगा और 84 डेज के लिए होगा। और आप अगर 1 GB अगर दिन में ख़त्म कर दिए तो 128 GB पर सेकेंड के हिसाब से स्पीड, लेकिन 128 GB वो 128 KB के हिसाब से मिलेगा। और आपने अगर 509 रुपया ले लिया तो 168 GB मिलेगा 84 डेज के लिए। एक दिन में 2 GB के हिसाब 2 GB मिलेगा एक दिन में। और अगर 2 GB खत्म कर दिया तो आपको 128 kbps का स्पीड मिलेगा। और 99 रुपीस में 120 GB और 120 डेज के लिए मिलेगा। 60 GB 4G डाटा, 128 kbps पोस्ट पॉप, अनलिमिटेड वॉइस कॉल एंड मैसेज, जियो ऐप 60 डेज वैलिडिटी। 1999 only for Jio Prime, 185 GB plus 150 days validity on the fast features, 128 GB 4G data, 125 GB 4G data, 128 KB post puff, unlimited voice calls and messages, Jio apps 90 days valid, 4999 रुपीस में 14 GB मिलेगा और 240 डेज के लिए होगा, लगभग 1 साल ही। और 350 4G डाटा मिलेगा। उसके बाद ये फास्ट रिसर्च के लिए मिलेगा 14 GB। उसके बाद कम हो जाएगा, 350 GB हो जाएगा। 180 डे वैलिडिटी होगा उसका। बाद में पहले रिसर्च में तो 240 मिलेगा। और सबसे आखिर में है 999 ओनली फॉर जियो प्राइम, इसलिए जियो प्राइम आपको ले लेना चाहिए। 810 GB में प्लस 240 days valid on the fast research, 750 GB 4G data, 128 kbps post puff, unlimited voice calls and message, Jio apps 360 days validity। तो ये प्लान यहाँ पर ही खत्म हो जाता है। हाउ टू लॉक और हैक एंड्रॉयड रिसोर्स लॉक स्क्रीन विदाउट पासवर्ड। Hello. How to unlock or hack Android secured lock screen without password. How to unlock or hack Android secured lock screen without password. If you somehow forget the PIN or password, then lock your Android device. You might think you're out the lock
lock and distance to be locked out forever. This security. How to unlock, lock or hack Android secured lock screen. आपको ये करने के लिए ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। अपना वॉल्यूम, आपकी और पावर बटन और आपका होम बटन दबा के रखना पड़ेगा थोड़ी देर, तीनों दबाना पड़ेगा, तभी एक आपका पास एक मेनू आ जाएगा। तो इसमें लिखा होगा कि रिस्टोर लिखा होगा और रिस्टोर फैक्ट्री लिखा होगा ऐसा, और उसमें जाके आपको क्लिक कर देना पड़ेगा, तभी ये आपका मोबाइल फिर से ऑन हो जाएगा और पासपोर्ट सब गायब हो जाएगा। ये देखिए ऐसे कुछ होता है। और Nokia 3110 listed online at ₹300 or 3,899 in India. ये MWC में लॉन्च हो गया। यहाँ पर भारत 2 आपको मिलेगा 4,000 से कम, 3,700 के आसपास मिलेगा। इसको 3,500 भी बोल सकते हैं। और इसमें 512 MB रैम होगा, 4 GB इंटरनल स्टोरेज होगा, 32 GB माइक्रो SD होगा और 6.0 मार्शमेलो होगा, 2 MP रियर कैमरा LED फ्लैश होगा और 0.3 MP का VGA फ्रंट कैमरा होगा, और ये 1300 mAh का बैटरी होगा इसमें। ये इसका पिक्चर। और रिलायंस जियो 12 या 18 महीने का कुछ प्लान निकल सकते हैं, और ये प्लान लिया सकता है, तो देखने वाला बात होगा। व्हाट्सएप का थोड़ा टिप्स यहाँ पर लिखा गया है, इसको आप पढ़ सकते हैं। अब इसको पॉज करके पढ़िए, नहीं तो ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। और ये एक लैपटॉप निकला गया है AIO की तरफ से। इसमें होगा 1 TB का हार्ड डिस्क, अप टू 8 GB ऑफ मेमोरी, और इसमें होगा 10 आवर का बैटरी लाइफ, 40 इंच और 15.6 इंच का एंटी गैरिले डिस्प्लेस होगा, और ये लगभग $599 में बिकेगा। सैमसंग पेन रिजॉइस गैलेक्सी नोट S कन्फर्म। तो
ये टेक्निकली इंफॉर्मेशन यहाँ पर ही खत्म करते। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसे ही बहुत सारे टेक्निकल चीजें जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसे ही बहुत सारे टेक्निकल चीजें हमारे चैनल में मिल जाएगा, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में। तब के लिए गुड बाय। और बहुत सारे हमारे यहाँ पर हैकिंग के ऐप भी मिलते हैं। गुड बाय।